मुझे पहले ही पता था कि तुम जेबू से शादी करना चाहते हो। तुमने क्या सोच के उसको प्रपोज किया आरएस? तुम्हें मेरा एक दफा भी ख्याल नहीं आया आरएस? हाँ, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ, मोहब्बत करता हूँ उससे, और जिससे मोहब्बत करते हो उससे शादी कर लेनी चाहिए। इतने संदेह हो आरएस? लोग शादी के बाद अपनी पुरानी मोहब्बतों को भुला देते हैं, लेकिन तुम, तुम्हें तो सिर्फ अपनी ही पड़ी हुई है। जेबू तुमसे शादी कभी नहीं करे। वो मुझसे शादी जरूर करेगी, मुझे यकीन है। ये तुम्हारी कुछ फहमी है। तुम कौन होती हो मुझे दूसरी शादी से रोकने वाली? हाँ, बीवी हूं मैं तुम्हारी, मुझे हक है तुम्हें रोकने का। तुमसे ये नाइंसाफी नहीं कर सकते आरिस। मगर मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ सबा। तो मैं भी तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। बस मैं अपना घर तोड़ना नहीं चाहती, लेकिन तुम जेबू के पीछे जाकर हमारा घर बर्बाद कर रहे हो। तुम्हें पता है जेबू के सामने मुझे कितनी शर्मिंदगी हुई? मैं जेबू को सहारा देना चाहता, उसको अपनाना चाहता, अपनी गलती का अजाला करना चाहता हूँ सबा। अगर तुम मेरे साथ नहीं रहना चाहती तो ना रहो, मैं छोड़ दूंगा तुम्हें, तलाक दे दूंगा। वो दिन आएंगे मुझको ये रुलाएंगे, मैं यहाँ हूँ तू कहाँ है मेरे बिना। दिल बेहस हो आरिस, मुझे पता क्यों ना चल। तुम मुझे इल्जाम देने से पहले खुद को देखो, तुमने क्या क्या किया। जेबू की जिद में आके तुमने मुझसे शादी की, उसकी नफरत में तुम इस घर में आई। तुम कौन सा मुझसे मोहब्बत करती थी और तुम हो कि मुझे इल्जाम दे रही हो सब। मुझसे शादी करना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलत है। और मेरी भी। अब मुझे और जेबू को एक होने से कोई नहीं रोक सकता।